साइड। पेटी वाला जी और नीचे बस ठीक है। कैरी को नीचे ढीला छोड़िए, अगेन ढीला छोड़िए, फिर से ढीला छोड़िए, हाँ ढीला छोड़िए, सीधा प्लेट चाहिए, सीधा प्लेट चाहिए। ऊपर हैमस्ट्रिंग को दे देना, ठीक है। हल्का सा हीट दे देना पहले। धीरा छोड़ी, फिर से धीरा छोड़ी, गहरी सांस। कौन सी एक्सरसाइज करनी है, ठीक है ना। एक ऐसे पकड़ के इधर मुड़ी, हाँ ये ऐसे सटाना है, ऐसे, ठीक है ना। नीचे कर रखे, हाँ ये दोनों हाथों से इस पैरों को, इस पैर को पकड़े, हाँ यहाँ पकड़ सकते हैं, हाँ अब दम खींच के दोनों हाथों से